हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे लौकी की बर्फी। सबसे पहले हम लौकी को धो के छील के काट लेंगे। अब इसमें से बीजों को हटा देंगे, ये हलवे में यूज नहीं होगा। इसी तरह से सारी लौकी को साफ कर लेंगे। अब हम लौकी को कट लेंगे। ऐसे ही हम सारी लौकी को कस लेंगे। अब लौकी में से सारा पानी निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में 1.5 लीटर दूध लेंगे। यहाँ पे हम 1.5 लीटर लौकी के हिसाब से 1.5 लीटर दूध लेंगे और इसका खोआ बना लेंगे। अब खोआ बनके तैयार हो चुका है। अब कद्दूकस की हुई लौकी को कढ़ाई में डालेंगे। अब इसमें 2 चमचा दूध डाल के इसे एक प्लेट से ढक देंगे, जिससे लौकी अच्छे से गल जाए। अब लौकी अच्छे से गल चुकी है। अब इसमें चीनी डालेंगे। यहाँ पे हमने आधा कप चीनी डाली है। अगर आप चम्मच यूज करते हैं तो उसके हिसाब से 7 चम्मच। अब चीनी को अच्छे से मिला लेंगे। चीनी हम कम ज्यादा कर सकते हैं स्वाद अनुसार। अब जो हमने पहले से बना के रखा हुआ था खोआ, वो हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बिल्कुल बाजार जैसा कलर चाहिए मिठाई का, तो आप इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर सकते हैं।
नहीं तो ये ऑप्शनल है। अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। यहाँ पे हमने काजू, बादाम, किशमिश का यूज करा है। आप चाहें तो और भी कोई ड्राई फ्रूट है आपके पास जो आपको अच्छा लगता है तो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। अब इसमें 2 चम्मच घी डालेंगे, इससे इसका कलर और स्वाद दोनों बहुत बढ़ जाते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब ये अच्छे से भुन चुका है, इसे हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। जिस भी बर्तन में आप इसे निकाल के रखने वाले हैं आप उस पर थोड़ी सा घी लगा लें, इससे बर्फी आराम से निकल के आ जाए बाद में। अब इस स्पैचुला की मदद से इसे अच्छे से फैला लेंगे प्लेट पे। थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं इसकी। इसके ऊपर हम थोड़े थोड़े ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अब आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। अब आप चाहें तो इसे चांदी की वर्क से भी सजा सकते हैं। तैयार होने के बाद आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें। जिससे ये आराम से निकल जाए। लौकी की बर्फी तैयार हो चुकी है। Please like, share, comment, subscribe to our channel and press the bell icon. Thanks for watching.